इसे शुरू किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ, हेलो। नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करती, और इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसे क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ, हेलो। नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करती, और इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसे क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ, हेलो। नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करती, और इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसे क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ, तो वो पता नहीं इसे क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली।
1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। नहीं मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। नहीं मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। नहीं मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली।
हेलो। नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करता, इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करता, इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करता, इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो।
तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में इन दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ हेलो। नहीं मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में इन दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ हेलो। नहीं मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में इन दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ हेलो। नहीं मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है मतलब
1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, इन दोनों में इन दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। नहीं नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, इन दोनों में इन दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। नहीं नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, इन दोनों में इन दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। नहीं नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करता, मेरे को इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, इन दोनों में इन दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली।
हेलो। नहीं, मैंने इसको पसंद नहीं करती, अगर इसमें कोई आइडिया ही नहीं। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंकअप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब इन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ, हेलो।